काम की इज्जत करना यार, काम तुम्हारी इज्जत करेगा। मैं एक व्यक्ति से कुछ दिन पहले मिला, मैंने उससे पूछा तेरा क्या काम है, तेरा क्या बिजनेस है? जवाब सुनिएगा, बोला मैं टिम्बर मर्चेंट हूँ। मैंने कहा गुड यार, तो कहाँ है आपका ये सब? बोला कनॉट प्लेस, ऑर्डिनल सिनेमा के सामने। मैंने कहा वहाँ तो कोई टिम्बर का काम नहीं है। बोला दातुन बेचता हूँ सर, दातुन बेचता हूँ। तो मुझे साला सुन के क्या समझ में आया, वो ये कि देखो ये अपने काम से कितनी मोहब्बत करता है। इस आदमी को इस दुनिया में आगे बढ़ने से कौन रोक सकता है? बस सिर्फ समय की तो बात है ना कि 2 साल लगेंगे, 5 साल लगेंगे, 20 साल, इसको तो कोई रोक नहीं सकता।